साथियों, मैं रेनू रानी कश्यप बिजनेस फॉरएवर की तरफ से इस समय मैं हाथरस आई हुई हूँ। और हाथरस में मेरी ये जिठानी लगती हैं। ये मैम ये मेरे भतीजे लगते हैं। और इनको जो क्या परेशानी थी इनको? इसको बचपन से परेशानी थी, अंग्रेजी दवाई नहीं करा चुके हैं, हमने एलजीटी दवाई पिलाई चुकी है इसे, तब भी फायदा नहीं मिलता था, हाथ भी लगा चुके हैं। और जब से ये दवाई चालू करी है मेरे रेन में हमने, तब से इसे बहुत फायदा है। साथ ही ये इनका कहने का मतलब ये है कि ये जब बचपन से छोटे थे ना, तब से इनको क्या है, सर्दी जुकाम बुखार रहता था और हमेशा इन्हें भाप की जरूरत होती थी। और जब से हमेशा इनको जो ENGT करके एक सिरप आता है वो एलर्जी का है और बचपन से इनका इलाज चल रहा है आगरा से। तो जब मैंने अपने बिजनेस फॉरएवर का यूएमटी शक्ति इनको दिया है और इन्होंने पिया है, तब से इन्होंने ये सिरप नहीं पिया है, वरना इनको हमेशा ये लेना पड़ता था। और आज इनको भी कोई परेशानी नहीं है, नहीं इस सर्दियों में इन्होंने भाप लगवाई है और ना ही इनको खांसी हुई है। अभी इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। तो आप इसका क्या कहना चाहोगे? मतलब इसको लोगों को लेना चाहिए, इस पर विश्वास नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमने इसे यूज़ करा है। हमारे बच्चों को बहुत इससे दूर दुगनी से ज़्यादा बीमारी ठीक हुई है, ठीक भी हुई है। और अभी बीच में से खांसी भी थी, हमने इसको किसी डॉक्टर पे ले गए, जिससे यही दवाई पिलाई, खांसी